हैदराबाद सेंट्रल जोन टास्क फोर्स टीम ने एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया जो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बिना अवैध तरीके से खांसी की दवा बेच रहा था। जानकारी के मुताबिक टास्क फोर्स टीम ने छापा मारकर गोशामेल दारुसलाम के पास एक मेडिकल स्टोर अग्रवाल्स फार्मेसी से जयंत अग्रवाल, जो आवारा व नाबालिग बच्चों को ज़्यादा कीमत पर खांसी की दवा बेच रहा था, उसे गिरफ्तार कर लिया गया। आरोपी को बेगम बाजार पुलिस के हवाले किया गया।